जय हिंद व्यूअर्स, ऑन बिहाफ ऑफ श्री शक्ति डिफेंस अकेडमी लखनऊ, आई वेलकम यू ऑन दिस शो। आई एम मेजर जनरल एस के सिंह। टुडे द अकेडमी हैज़ गॉट अ ग्रेट न्यूज़ एंड आई वुड से इट्स अ ग्रेट न्यूज़ फॉर यू ऑल्सो एज व्यूअर्स। अनदर वन ऑफ आर कैंडिडेट हैज़ बीन रिकमेंडेड इन द SSB एंड दैट इज़ फॉर द NDA एंट्री। इसकी बारे में हम आपको पहले भी अपने पहले वाले वीडियो के माध्यम से वी हैव ऑलरेडी इन्फॉर्म्ड यू। तो आज जब वो मेडिकली फिट होकर कैंडिडेट आया विपुल, व्हेन ही केम टू अस, सो वी हैड द इट वाज अ प्राउड मोमेंट फॉर अस एज त्रिशक्ति डिफेंस एकेडमी लखनऊ दैट वी ऑनर्ड हिम। एंड द बेस्ट पार्ट दैट हिज मदर वाज आल्सो प्रेजेंट एंड होम यू विल सी वेरी शॉर्टली इन द वीडियोज व्हाट ऑल इंटरेक्शन विच वी हैड। एंड कुछ एक बड़े अच्छे टिप्स दिए हैं विपुल ने, हाउ टू डू वेल इन दी SSB, सो हाउ टू क्लियर दी SSB। चंद एक बात बस मैं बतलाना चाहूँगा कि विपुल वॉज अपियरिंग फॉर द फर्स्ट टाइम इन दी SSB। उसने ही हैज़ कम्प्लीटेड हिज 10+2 इन दी लास्ट दिस ईयर, दैट इज इन द मंथ ऑफ मार्च, जिसका कि रिजल्ट भी आया था। सो दैट वॉज द टाइम ही गेव हिज NDA एग्जाम ऑल्सो इन द मंथ ऑफ अप्रैल। एंड फाइनली उनका जब SSB आया और फर्स्ट टाइम ही हैड नॉट गॉन एनीवेयर, हमारी अकेडमी में आया एंड दैट इज वेयर वी गाइडेड हिम, वी होन्ड हिज स्किल एंड प्रोबली विद हिज हार्ड वर्क ही हैज बीन रिकमेंडेड फॉर द SSB। एंड आई एम क्वाइट श्योर द वे ही हैज डन इन द SSB एंड मेडिकली फिट ऑलरेडी हैं, ही विल बी क्वाइट हाई इन द मेरिट। And of course, once the merit list will be out, we'll be again coming back to you and we'll be informing you ki kis ranking par is bachche ki aayi. When Utsal got recommended in the SSB, today we have Vipul Lamakshas. He has also been recommended for NDA. So, congratulations to you, Vipul. Give him a good In fact, a few words about Vipul. This was his first attempt for the NDA. After clearing, he has cleared his written test and then naturally he came to us, and this being his first attempt, religiously humne jo batlaya, matlab he literally followed that actually, and that's what hamara principal hamesha se yehi laya ki we guide, we do not coach. In fact, he asked me ki sir koi book recommend kariye, humne kaha ki there are no books, whatever I need to tell you, just keep those things in mind. So accordingly then he worked hard on that. Because clearing SSB, let me tell you, is not an easy job. Okay, 5 days of interview, the pura everything is tested totally. And what matters is the leadership. They are just looking for your leadership qualities in you. If you have, you will be fit. So, and that's what it's a very good thing. Congratulations, beta, and getting through in the first attempt is a very very big, I would say, achievement. You have made not only us proud, you have made your parents proud and your mother is here. So once again I congratulate you and I'll recommend that you please share your experience, aapka kaisa raha SSB in the various stages, how you felt, okay, so that they may learn something and how to succeed in life or how to clear SSB. I would say if you can give some tips based on your experience there. Thank you. So like SSB is a very not a very tough task. Like if you look at it, basically it is not an exam. First day हम उधर जाते हैं screening में, they tell you that this is not an exam. This is a test of your character and your personality. So you do not have to worry about what you will do and what you score and how you write. Basic thing is that you go one first day, stage one आपका होगा. उसमें you will be shown a picture, you have to write a story. Very simple. अब what will happen is that जब हमारा डिस्कशन होएगा अबाउट द पिक्चर, देयर वुड बी अ लॉट ऑफ लाइक फाइटिंग होगी, बीच में बहुत लोग चिल्लाते रहेंगे, तो ऐसे कुछ नहीं बोलेगा, लाइक सिंपली वो कुछ नहीं बोलता है. ओनली थिंग इज यू नीड टू फाइंड द राइट थिंग. बीच में आपको एक पॉइंट आएगा जब सब शांत हो जाते हैं, लाइक एवरीबॉडी विल बी क्वाइट, एंड तब आपको बोलना है एंड अपना पॉइंट फॉरवर्ड रखना है. दैट इज द बेसिक थिंग जो मैंने अपना स्टेज वन में किया था.
after that stage one, the result obviously what the ravna sa hota hai, because what happens is that they do not give the results chest number wise, matlab aisa koi random order mein batane lag jate hain. So it was like unhone start kiya tha number 44 se, fir wo aage 50 pe, then they gave the number 70 and my number was 11. So everybody thought ki initially sare 44 to sab nikal hi gaye, but wo fir wo dheere dheere aata hai, to wahi wo dheere dheere wo darate bhi rahe the aapko. बट एंड में आपको वो बता देंगे इफ यू हैव डन वेल ऑब्वियसली यू गेट स्क्रीन्ड इन. उसके बाद गोइंग थ्रू द सेकंड डे आपका वो साइक हो जाता है. साइक में तो इट इज नथिंग, जो भी सर बताया एग्जैक्टली वही करोगे. हाउ मेनी रिपोर्टेड अदरवाइज 70 रिपोर्टेड एंड 30 वाज स्क्रीन्ड इन. 30 स्टडी सिलेक्शन वाज स्टेज 2. यस. सो साइक में तो दैट इज ओनली दैट यू हैव टू राइट. अब व्हाट हैपेंड वाज लाइक सर ने मेरे को एसआरटीज बताई थी. नाउ एसआरटीज आई वाज द ओनली वन जिसने 50 प्लस की थी. मैंने 59 की थी आउट ऑफ 60. बाकी ऑल ऑफ देम डिड 45-50, बट सम ऑफ देम वर दे डिड ओनली 30 ऑफ देम बिकॉज़ दे वर राइटिंग होल सेंटेंसेस एंड एवरीथिंग. सो ऑफ दे आई गेस दैट दैट साइड डिड नॉट गो वेल. एंड देयर वाज आल्सो अ फैक्ट दैट लाइक हमारी जो पिक्चर्स दिखाते हैं उसमें टैग में तो 12 पिक्चर्स होती है, 12th वन इज अ ब्लैंक पिक्चर. अब मोस्टली व्हाट हैपेंड वाज द इंस्ट्रक्टर ऑफ द एसएसएल ही टोल्ड दैट यू थिंक ऑफ द पिक्चर फॉर 30 सेकंड्स ओनली दैट आफ्टर यू राइट. सो फॉर दैट आल्सो लाइक सम ऑफ देम स्टार्टेड राइटिंग अर्लियर ओनली, सो द 30 सेकंड्स मोर ड्यूरिंग द 3 मिनट्स टाइम. सो यू एक्चुअली गॉट ओनली 2.5 मिनट टू राइट द स्टोरी दैट टाइम. सो दैट इज व्हाई यू हैव टू आल्सो लिसन टू द इंस्ट्रक्शंस दैट आर दैट द एसएसएल इज गिविंग देयर. And basically he also told us that whatever you do, because psych में क्या होता है बहुत सारे tests साथ में आ जाते हैं, तो you have to forget whatever you've done earlier, because SRTs में आपका 50 हो गई या जितनी भी हो गई, next आपका जो आ गया आप फिर उसी को सोचने लग जाओगे, तो फिर आप भूल जाओगे कि आपको next क्या करना है. So that is what happens in psych. GTO के जितने भी दोनों दिन होंगे that is like आप अगर उसको enjoyment में लोगे तो बहुत आसानी से हो जाएगा, अगर as a test लोगे तो नहीं आएगा उसमें कुछ. And बिकॉज जी टी ओ में वर्ड हमने तो लाइक थोड़ा जैसे लेक्चर एट होता है या वो होता है जी डी टॉपिक होते हैं, हमने जी लेक्चर एट में भी 2-3 लोग थे जो रिकमेंड हुए, उन्होंने नॉट जैसे बहुत हाई लेवल टॉपिक्स नहीं बोले हैं, इंडियन प्रीमियर लीग बोला या कोविड इन इंडिया बोला, बट बिकॉज उन्होंने बहुत अच्छे से बोला था वो भी उनका उसके भी मार्क्स वैल्यू करें, तो इट इज़ नॉट दैट कि यू हैव टू स्पीक वेरी हाई लेवल टॉपिक ओनली, बट आप अच्छे से कॉन्फिडेंस से उसमें बोलना है जितना मेरे को समझ आया फिर. एंड योर टॉपिक My topic was global energy crisis, and apart from that there were some small topics only. So वो उधर था कि and you also वो मेरे को तो ये लगता कि they were testing the character like the knowledge that you know, मतलब बहुत ज़्यादा detail में नहीं, because 2-3 बंदे जैसे people were like जब their topic was UN. सो उन्होंने पूरी गलत डेट 100 साल पहले की डेट बता दी फॉर द डेवलपमेंट ऑफ क्रिएशन ऑफ यूएन, बट उसमें भी मेरे को वो जी टी ओ वाज स्टिल साइलेंट एंड दे डिड नॉट स्पीक एनीथिंग एंड ही गॉट रिकमेंडेड दैट पर्सन आल्सो गॉट रिकमेंडेड. सो इट इज नॉट दैट इफ यू स्पीक इट कॉन्फिडेंटली एंड इफ यू हैव बिलीव इन योरसेल्फ शायद आपका हो भी जाए. इट इज नॉट दैट कि आपको एग्जैक्टली डेट्स वगैरह सब कुछ याद रखते रहना है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट जो आपके बाकी जो भी ऑब्स्टिकल्स या आपका जो भी प्लान जी टी पी जी टी था, दैट इज ओनली थिंग इज आपको आइडियाज देना. जैसे मेरे साथ भी यही हुआ कि आपका देर वॉज अ ग्रुप ऑफ 10 पीपल, अब ऑब्वियसली 2-3 लोग ही थे जो रिपीटर्स थे जो पहले से कर चुके हैं, दे टुक द इनिशिएटिव सबसे पहले जाके प्लान पकड़ लिया, अब उधर जाके बीच में जाके बस खड़े हो गए, उनको आइडिया कुछ आ नहीं रहा था. तो यू हैव टू एक्चुअली गिव अप आइडियाज, उधर आप आइडियाज दोगे तो जी टी ओ विल लिसन टू यू, वो आपको सुनेगा वो नोट करेगा. फिर एंड में नेक्स्ट डे पे इंडिविजुअल ऑब्स्टिकल में भी पीपल वर जो बहुत लोग थे जिन्होंने 13-15 ऑब्स्टिकल्स किए, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स किए हैं, बट वो भी रिकमेंड नहीं हुए. तो इट इज नॉट दैट जैसे उन्होंने बिकॉज क्या किया, जैसे उन्होंने बेसिक रूल्स ब्रेक कर दिए. जैसे देयर वाज एक रूल था कि यू हैव टू कंप्लीट द ऑब्स्टिकल्स ऑल 10 ऑब्स्टिकल्स बिफोर रिपीटिंग. अब कोई कोई थे उनको बैलेंसिंग बीम में नहीं हो पा रहा था, उन्होंने 2-3 बार ट्राई किया बट नहीं हो पा रहा था, तो दे स्किप्ड इट एंड फिर वो बाकी ऑब्स्टिकल्स रिपीट करने लग गए, तो उनका वो काउंट नहीं हुआ. इंस्टेड मैंने बैलेंसिंग बीम मेरे से नहीं भी नहीं हो पा रहा था, तो आई ट्राई 2-3 टाइम्स फिर हो गया. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट बाकी जो भी आपको आते हैं कमांड टास्क क्या होते हैं, उसमें हमारा कमांड टास्क वाज वेरी कि जो स्टार्टिंग के 2-3 लोग थे देवर उनका थोड़ा ईजियर आ रहा था, एंड में आते आते वो पता नहीं कमांड टास्क उनका बहुत टफ हो रहा था, बट
I was able to do it. And secondly, उसमें कमांडर्स में they were also asking कि आपने ये subordinates क्यों choose किए हैं, मतलब क्यों choose किए, it was not just कि आपने randomly select कर लिए. तो they were also looking for कि शायद कि आप सिर्फ अपने friends को ही तो नहीं choose कर रहे हो, because दो तीन लोग थे उन्होंने अपने ही group बनाया था, सब लोग एक दूसरे को ही ले रहे थे. तो I was like कि एक इंसान था जो कभी तक नहीं आया था, तो मैंने उसको select किया था. अपार्ट फ्रॉम दैट GTO इंटरव्यू इज ऑल्सो इंटरव्यू में एक्चुअली एक बार जो भी सर ने क्वेश्चन पूछे थे उसके अलावा एक अलग क्वेश्चन मेरे से नहीं पूछा गया. एंड चला एंड ऑल दी आंसर्स मेरे को पहले से ही पता थे, मतलब देर वॉज नो न्यू क्वेश्चन या कुछ मेरे से अलग पूछा होगा. सो इंटरव्यू वेंट वेरी वेल. अपार्ट फ्रॉम दैट कॉन्फ्रेंस का दिन तो ऑब्वियसली आपका जो भी होना था प्रॉब्लमली हो ही गया होगा. सो देर इज ओनली थिंग जितना मेरे को समझ आया कि यू हैव टू एंजॉय द प्रोसेस एंड कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा इफ यू डू एवरीथिंग जैसा आपको पता है तो हो जाएगा. एंड ऑल्सो देर इज थिंग कि आप अगर आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, बिकॉज व्हाट हैपेंस इज मेरे पास बहुत सारे लोग थे, मेरे दोस्त थे जो रिटेन चार चार बार पांच पांच बार नहीं क्लियर करते हैं, बट वो पहली बार में रिकमेंड हो रहे हैं. सो इट इज नॉट दैट कि अगर आपका रिटेन नहीं क्लियर हो तो यू एक बार रिटेन नहीं क्लियर हो तो आप फिर से ट्राई नहीं करोगे, यू कीप ऑन ट्राइंग, आपका पक्का होगा. बिकॉज रिटेन में हमारा था दैट फाइव पांच बार लाइक फोर टाइम्स वो रिटेन नहीं हुआ था, बट पहली बार में रिकमेंड हुआ था. एंड दैट इज ऑल्सो की वो कॉन्फिडेंस उसकी बिल्कुल लंबी नहीं चली, फाइव सेकेंड उसकी कॉन्फिडेंस चली होगी. Just asked how was your experience and any suggestions, and that is all that was asked in the conference. इनके साथ तो SSB का सोचा ही नहीं था, because मैं full aim was कि written एक बार clear हो जाए फिर SSB में सोचता हूँ. तो I was like हाँ वही basic चीज है, सर ने बोला कि अब newspaper reading अगर habit है तो कर लो, because आपका end में written में भी GAT में भी GK का तो आने ही है, तो जीके का आपका वो न्यूज़पेपर से हो जाएगा. बाकी अदरवाइज एसएसबी की प्रिपरेशन आई बिलीव इज मतलब छोटा सा ही है, इट इज 30 डेज या 20 डेज में अगर आप डेडिकेटेडली करोगे तो हो जाएगा. तो फर्स्टली आई बिलीव आप रिटेन पे एक बार पूरा अच्छे से फोकस कर लो, फिर एसएसबी सर जैसा बताएंगे करोगे तो आराम से हो जाएगा. दैट इज ऑल गुड. जैसा कि आप सभी जानते हैं लाइफ इज ए टीम एफर्ट, अगर आपने गोल करना है तो ऑल फाइव फॉरवर्ड फुटबॉल या हॉकी इसमें खेला होगा, ये चेस गेम नहीं है. तो आपने सभी को जैसे रिटर्न SSB करंट अफेयर्स आपके आसपास क्या हो रहा है एंड हाउ थिंग्स आर बीइंग मैनेज, चीजें बुरी लगती हैं, ठीक कौन करेगा, आप ही करेंगे ना. आप जिस किसी एज में हैं, जो भी आपकी ताकत है, जो भी आपके हाथ में पावर के साथ उसका काम करिए. अगर आपके घर के सामने पानी जमा होता है और आपसे हम पूछे पानी की समस्या क्या है, आप शुरू हो जाओ इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स है, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्स, और घर के बाहर जो है आप जो ईटर रख के आप जा रहे हो तो थोड़ा एक अलग इंप्रेशन होगा. शुरुआत आप जहां पे आप वहां से करिए, देश के बारे में विदेश के बारे में धीरे धीरे सोचो, है ना. फाइव ऑल फाइव फॉरवर्ड तभी गोल होगा, समझिए. हर एक विषय में पास होना, SSB में भी एक जगह जीरो है तो सब जीरो हो जाता है. अगर आपके अंदर कोई निगेटिव डेट है तो क्या पता आप वहां पे एवरेज पहुंचने से पहले आपको कुछ हो जाए, पहले आपको किसी की याद आनी शुरू हो जाए, है ना. अरे वो तो रह गया, खाली पांच भगवानों की पूजा की छठा रह गया, है ना. आपकी जो श्रद्धा है, आपके जो विचार है, आपकी जो भावना है वो तो ठीक है, बट एज ए ग्रुप आपने ऑपरेट करना, जीत तभी होगी. ऑल इज गुड दैट एंड इज गुड, क्या बोलते हैं, ऑल इज वेल दैट एंड सर. पहली बार तो बिल्कुल शायद जल्दी में कहना भूल गया. फर्स्ट ही वुड लाइक टू एक्सटेंड थैंक्स टू यू सर एंड थैंक यू सो मच सर, सीरियसली फ्रॉम द बॉटम ऑफ हिज हार्ट. ही हैज वेरी हाई प्रेजेस बट ही इज नॉट वेरी एक्सप्रेसिव, मेरे जैसे ज्यादा बातें करता नहीं है, जितना जरूरत है उतनी ही बात करता है, ठीक है. सेकेंड थिंग इज दिस कि जितना विपुल ने मुझसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करा है ना, वहां पे बहुत ही कॉर्डियल एनवायरमेंट है, ओके, वेरी कॉर्डियल, ओके. सो किसी को कोई डरने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छा सब कुछ है, खाना पीना एवरीथिंग इज टू गुड. शाम को ये लोग फ्री हो जाते थे 2 बजे के बाद, और इसके बाद इन्होंने अपना टीम बना ली थी सर वहाँ पे. डेली दे आर गोइंग फॉर गेम्स, कि शाम को इनके पास करने को कुछ नहीं था, तो बेटा जो एक बॉन्डिंग वाला स्टेज था ना, ये इन लोग की वहां से बना.
और बिलीव यू मी एज अ ट्रेनर नाउ आई एम टेलिंग यू कि व्होएवर इज इन चार्ज देयर ही कीप्स एन आई ऑन एवरीथिंग. ओके, वो ये भी देख रहा था कि वहां पे जो बच्चे खेल रहे हैं है ना, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन कैसे है, उनमें से कौन लीडर बन रहा है. आई एम नॉट टेलिंग विपुल बन रहा है, बट आई एम जस्ट गिविंग वन दिस एग्जांपल. ओके, ये लोग शाम को, इन लोगों का भी खाना नहीं अच्छा लग रहा था मेस में, तो ये लोग वहां पे बेटा जो कैफे है उसमें भी गए खाना खाने के लिए, है ना. दे आर नॉट कमिंग आउट. ओके, बट दे वर इन्वॉल्व इन एवरीथिंग. एमएच में लिटरली लाइटर नोट पे बता रही हूँ, ये लोग को वहां पे जितने भी ऑफिसर्स थे वो लोग इनको देख के हंसते थे, निकलते थे और मुस्कुराते रहते थे. कोई गेस कर सकता है क्यों? क्योंकि ये लोग सोते रहते थे वहां पे. ओके, ऑल ऑफ देम आर सिटिंग ऑन द चेयर बिकॉज इतना थक जाते थे सारा पूरा सुबह उठना एंड ऑल दैट स्टफ, तो ये लोग वहां पे सोते थे. सो मैं ये सब आपके साथ इसीलिए तो हम कहते हैं कि अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी हुनर है, थोड़ी सी भी इच्छा है, कहीं आपने सपना भी देखा है फॉर जॉइनिंग द डिफेंस फोर्सेज, सर्विंग द नेशन, प्लीज कम टू अस, वी विल गाइड यू, वी विल गाइड यू एज टू हाउ टू गो अबाउट इट. प्रैक्टिकल पॉइंट्स फिजिकली विच आर रिक्वायर्ड ऑन द ग्राउंड विच नो अदर बुक विल गिव यू, विच नो अदर गाइड विल गिव यू, विच नो अदर अकेडमी कैन टीच यू, बिकॉज दे डू नॉट टीच द प्रैक्टिकल पॉइंट्स विच आर एक्चुअली रिक्वायर्ड. सो आप हमारे पास आए, वी विल गाइड यू 100% कैसे SRTs करनी है, 100% कैसे TAT लिखनी है, वट ऑल एक्चुअली टू राइट, वहाँ पर क्या SSB में क्या देखते हैं, व्हाट आर द साइकोलॉजिस्ट वाचिंग, व्हाट इज द GTO रिक्वायरमेंट, व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द इंटरव्यूइंग ऑफिसर, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस टाइप का डिस्कशन होता है, हाउ यू नीड टू परफॉर्म, वी विल गाइड यू. आप हमारे पास आए, वी आर चार्जेस आर द लीस्ट. Let me tell you, we are running in a no loss, no profit basis, which no other academy in India is doing it. So please come to us. Our academy is managed by the retired defense officers who have been in the SSB. So this is their profession and they are experts. So please come to us and rest be assured, you leave it to us. We will work hard with you. And of course, you too have to work hard to get through in the SSB, because getting through in the SSB is not a joke. So we will guide you through the entire series of the tests which are held, and that will give you the success. So congratulations Vipul, congratulations to everyone, congratulations to the entire family of Sri Shakti Defence Academy in Lucknow, and you as the viewers, you are also part of our family. So congratulations to you also. Jai Hind, Jai Bharat.